तो अभी हम जा रहे हैं मान मंदिर वाली रैली में, जो आपको दिखाएंगे। पहले लेट हो गए, चलो पहले चलते हैं, फिर आपको दिखाते हैं वहाँ की। चलो जल्दी चलते हैं पहले। तो आज की वीडियो यहीं तक ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, और एक बार कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। हाँ, पर वीडियो थोड़ी छोटी है, पर कोई बात नहीं, कल बड़ी वीडियो बना लेंगे। आज वैसे टाइम नहीं मिला,
जितना जितना टाइम मिला मैंने बना दी। तो वीडियो को एंजॉय करो और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलेंगे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।